2 दिसंबर 1956 नागपुर की जमीन पर अंबेडकर ने दिया आखिरी भाषण। वे बीमार थे, थके हुए थे, लेकिन उनकी आवाज आज भी जिंदा है। उन्होंने कहा, मुझे डर है कि भारत फिर से ब्राह्मणवाद की गुलामी में जा सकता है। अगर दलित फिर से सो गए तो आने वाली पीढ़ियां उन्हें कभी माफ नहीं करेंगी। उन्होंने रोते हुए कहा, मुझे डर है कि मेरी सारी मेहनत एक दिन बर्बाद हो जाएगी। उन्होंने चेताया, संविधान की पूजा मत करो, अगर उसे लागू करने वाले लोग भ्रष्ट हैं। अंत में उन्होंने कहा, मेरा शरीर जा सकता है, लेकिन मेरे विचार जिंदा रहेंगे। अगर आप अंबेडकर के विचारों को मरने नहीं देना चाहते, इस वीडियो को हर उस तक पहुंचाओ जो सो रहा है।